देखो मेरा नाम है और आप लोग ने जैसा रहते हो आज हम आपको बताएंगे इसकी प्लेट बनाने का तरीका। आज का फ्रीजर कैसे डालना है। जैसा कि ये देख सकते हैं कि सब फ्रीजर इसकी प्लेटें नहीं होती। इसकी प्लेटें बनाने का तरीका और फ्रीजर डालने का तरीका आप इस वीडियो में पकड़ जाके आप हमारे चैनल पर नहीं है तो हमारे चैनल को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। आपका बहुत शुक्रिया। सारे सारे पेज खोलने के बाद आपने इस तरह इसकी बैग उतार लेनी सारी मुकम्मल तरीके से।
हमारे